हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल घर पर इलाज में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर लें ताकि हमारे सभी लेटेस्ट वीडियो आपको टाइम पर मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। जमाई लेना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन थोड़ी थोड़ी देर में जमाई लेना कई बातों की ओर इशारा करता है। अक्सर लोग जमाई लेने को नींद से जोड़ देते हैं। कई लोगों का ऐसा मानना होता है कि जमाई लेने का मतलब है कि आपको नींद आ रही है या फिर आपकी नींद पूरी नहीं हुई है। लेकिन आज हम आपको जमाई लेने की वजह बताने जा रहे हैं जिसके बारे में आपको पता नहीं होगा। तनाव बनता है वजह। तनाव भी जमाई की एक वजह बनता है। कहा जाता है कि तनाव बढ़ने पर दिमाग का तापमान बढ़ता है, ऐसे में जमाई आती है। ऐसा करने से हमें ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा मिलती है जिससे दिमाग को शांति मिलती है। फेफड़े से संबंधित परेशानी। दिमाग में ऑक्सीजन का बहाव कम और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है तो फेफड़े से संबंधित परेशानी हो सकती है। ऐसे समय में लोगों को जमाई आती है। जमाई की वजह से दिमाग में ऑक्सीजन का बहाव तेज़ी से बढ़ता है और फेफड़े से खराब हवा बाहर निकलने में सहायता मिलती है। एनर्जी कम होना। अक्सर सोने के बाद उठने पर या फिर बाहर से घर आने पर शरीर में एनर्जी कम होती है और जब भी ऐसा होता है तो जमाई आना लाजमी है। आपको एनर्जी लेवल को बढ़ाने के लिए ऑक्सीजन की ज़्यादा मात्रा की ज़रूरत पड़ती है और इसलिए जमाई भी आती है। दिल से संबंधित परेशानी। बहुत लोगों की जमाई की वजह उनके दिल से संबंधित होती है। शरीर में जब भी ऑक्सीजन की कमी होती है तो ब्लड पंप करने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है और इसी वजह से जमाइयाँ भी आती हैं और कई बार यह हार्ट अटैक का खतरा भी बन जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने आपको कुछ बातें बताई हैं जो आपकी जमाई से रिलेटेड हैं कि आपको जमाइयाँ क्यों आती हैं। तो आप इनको देखिए, नोटिस करिए और समझिए कि ये वजह जमाई की हो सकती हैं। तो उम्मीद करते हैं ये आपको यूज़फुल लगा होगा। अगर आपको यूज़फुल लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। फिर मिलूँगा आपको एक अगली वीडियो पर। धन्यवाद।